those parrots. No, no, no. Hey, new Brave Parrot. इसको भी मैं Brave Parrot बोलती हूँ। Brave Parrot। हाँ, बड़ा ब्रेव है। उसकी तेज़ देखो इतनी ख़राब हो गई है, फिर भी पॉजिटिव है, फिर भी लड़ता है ब्रेव पैरेट की तरह। हे ब्रेव पैरेट, इसको मैं फिर से ब्रेव पैरेट बोलूँगी। ले लो, कहाँ मना कर रहे हो। हे ब्रेव पैरेट,